एक घने जंगल में, जहां सूरज की किरणें मुश्किल से पहुंच पाती थीं, चिंटू नाम का एक बंदर रहता था। चिंटू बहुत शरारती और चंचल था। उसे केले बहुत पसंद थे। वह दिन भर केले खाता रहता था। वह पेड़ों पर उछल कूद करता रहता था और अपनी मस्ती में खोया रहता था। एक दिन चिंटू को एक अजीब सी टोपी मिली जो उसे बहुत पसंद आई। चिंटू ने सोचा, क्यों ना मैं इसे पहनकर देखूं। उसने टोपी पहन ली। ये टोपी जंगल के असली राजा शेर की थी। शेर की शान की निशानी। शेर सो रहा था और उसकी टोपी पास ही पड़ेड़ी थी। चिंटू ने बिना सोचे टोपी उठा ली। जैसे ही चिंटू ने टोपी पहनी, वह बहुत खुश हुआ। सब जानवर उसके सामने झुक गए और उसे सम्मान देने लगे। दरअसल जंगल का नियम था कि जो भी टोपी पहनेगा वही राजा होगा। चिंटू को बहुत मजा आया और वह गर्व महसूस करने लगा। वाह, मैं राजा बन गया। वह खुशी से चिल्लाया, आज से सिर्फ केले ही खाना है। चिंटू ने ऐलान किया और सबने तालियां बजाईं। सभी जानवर परेशान हो गए। जंगल में कुछ अजीब हो रहा था। हाथी को गन्ना पसंद था, हिरण को घास, और वे अपनी पसंदीदा चीजें खा रहे थे। और शेर तो मांसाहारी था। महाराज, ये कैसे होगा? शेर ने सवाल किया। हाथी ने हिम्मत करके पूछा, क्या हम सब सुरक्षित हैं? चिंटू गुस्से से चिल्लाया, चुप रहो, यह मेरा आदेश है। राजा की बात नहीं टालते। सभी जानवरों ने सिर हिलाया। जानवरों को चिंता होने लगी। वे एक दूसरे को देख रहे थे। चिंटू ने फिर से जोर दिया, मैं राजा हूं, मेरी बात मानो। उस रात चिंटू को नींद नहीं आई। सब उदास थे। चिंटू ने सोचा कि उसने क्या गलती की है। चिंटू को एहसास हुआ कि असली राजा बनना सिर्फ केले खाने से नहीं होता, उसे जिम्मेदारियों का भी ख्याल रखना होता है। अगली सुबह चिंटू ने शेर को टोपी लौटा दी। उसने महसूस किया कि उसने शेर की टोपी लेकर गलती की थी। मुझे माफ करना, मुझे समझ आया कि राजा बनना मुश्किल है, चिंटू ने कहा। उसने शेर से माफी मांगी। शेर मुस्कुराया, चिंता मत करो चिंटू। उसने चिंटू को दिलासा दिया, तुमने एक अच्छा सबक सीखा। शेर ने कहा कि असली राजा वही होता है जो सबकी भलाई सोचे। चिंटू फिर से अपनी मस्ती में लग गया, लेकिन अब वह पहले से ज्यादा समझदार हो गया था। लेकिन अब वह समझ गया था कि असली खुशी दूसरों की भलाई करने में है, सिर्फ अपने बारे में सोचने में नहीं। उसने दूसरों की मदद करना शुरू किया। चिंटू और शेर ने मिलकर जंगल को और भी खुशहाल बना दिया। अब जंगल में सब खुश थे।